दोस्तों, घरों में बिल्ली के आने से भविष्य के 3 संकेत मिलते हैं। जानने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। आपने यह तो देखा ही होगा, जैसे ही बिल्ली हमारे घर में आती है तो हम उसे डरा कर भगा देते हैं, लेकिन हर बार ऐसा करना ठीक नहीं होता। बिल्ली का आना ये 3 संकेत देता है। नंबर 1, सबसे बड़ी गलती, लोग बिल्ली का रास्ता काटना अशुभ मानते हैं, लेकिन ऐसा नहीं होता, यह इसके विपरीत होता है। लेकिन अगर बिल्ली बाएं से दाएं और जाती है तो यह शुभ संकेत देता है। नंबर 2, बिल्लियों का आपस में लड़ना बुरा संकेत देता है, जो धन की संपत्ति, किसी की मृत्यु या फिर अशुभ समाचार की ओर संकेत करता है। नंबर 3, बिल्ली का आपके घर में अगर दूध जूठा करना बेहद ही शुभ माना जाता है। ऐसे में बिल्ली को मारने के बजाय उसके जूठे दूध को किसी कुत्ते को पिला देना चाहिए। इससे लक्ष्मी आपके ऊपर बहुत खुश होगी। दोस्तों, कमेंट में जय मां लक्ष्मी जरूर लिखें।